हाय दोस्तों, कुक बाय चांस में आज हम देखेंगे खुबानी का मीठा। यह हैदराबाद का बहुत ही फेवरेट डेजर्ट है। इसके लिए हमने लिया है 200 ग्राम खुबानी। खुबानी को इंग्लिश में एप्रिकॉट्स भी कहते हैं। ये सूखे हुए एप्रिकॉट्स है। इन्हें हमने धोकर साफ कर लिया है और अब हम इन्हें रात भर पानी में सोख करके रखेंगे। इसे मैंने रात भर पानी में भिगो के रखा था। एक बड़ी कटोरी चीनी, जायफल का पाउडर 1 छोटा चम्मच और केसर। केसर जो है मैंने कलर के लिए यूज़ किया है। आप चाहे तो इसमें फूड कलर का इस्तेमाल भी कर सकते हो। तो आइए खुबानी का मीठा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जो खुबानी है इसे पानी से निकाल लेंगे। ये जो पानी है हमने इसे फेंकना नहीं है। जब हम खुबानी को पकाएंगे तो हम इसका इस्तेमाल करेंगे। अब हम जो खुबानी है इसमें से इसके बीज निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसके सारे बीज निकाल लिए हैं। अब हम गैस पर कढ़ाई रख देंगे और इसमें खुबानी डाल देंगे। इन्हें हम 1 से 2 मिनट तक भून लेंगे। अब हम इसमें जो पानी था जिसमें हमने खुबानी को सोक किया था वो पानी इसमें डाल देंगे। फ्लेम को हमने हाई कर दिया है। आप देख सकते हो इसमें उबाल आ गया है अच्छे से। अब हम फ्लेम को लो कर देंगे और इसे ढककर करीब 10 मिनट तक पकने देंगे। हमें इसे बीच बीच में चलाते रहना है। मीनवाइल जब तक हमारा खुबानी पक रहा है तब तक हम इसके जो बीज है इन्हें फोड़कर इनमें से बादाम निकाल लेंगे। आप ये बादाम खुबानी में डालकर इसका इस्तेमाल कर सकते हो, या तो आप नॉर्मल बादाम है उनका भी इस्तेमाल खुबानी में कर सकते हो। बादाम का फ्लेवर खुबानी के मीठे के साथ बहुत अच्छा जाता है, इसलिए मैं इसमें एक्स्ट्रा बादाम डाल रही हूँ। आप चाहे तो बादाम ना डालें, ये ऑप्शनल है। 10 मिनट बाद आप देख सकते हो खुबानी जो है वो काफ़ी गल गए है। अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। आप चीनी की मात्रा आपके पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब हम इसमें जायफल पाउडर भी डाल देंगे। आप चाहे तो इलायची भी डाल सकते हो। अब इसमें केसर भी डाल देंगे। मैंने जायफल इसमें एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए ऐड किया है। जो ओरिजिनल खुबानी का मीठा होता है इसमें जायफल और इलायची नहीं जाता है। हम इसमें बादाम डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसे ढककर वापस पकने देंगे। हमें इसे बीच बीच में चलाते रहना है। 8 से 10 मिनट बाद आप देख सकते हो खुबानी जो है वो गल गया है। अब हम इसे थोड़ा मैश कर देंगे और गैस को बंद कर देंगे। इसे अब हम ठंडा होने देंगे और फिर सर्व करेंगे। खुबानी का मीठा अपने आप में ही बहुत मीठा होता है। उसे बैलेंस करने के लिए हम इसे आइसक्रीम या मिल्क कस्टर्ड के साथ सर्व करते हैं। इसलिए मैंने यहाँ पर एक बाउल में नीचे आइसक्रीम डाला है और उसके ऊपर खुबानी का मीठा जो है वो डाल दिया है। ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही डिलीशियस होती है और ये बहुत बहुत बच्चों को पसंद आती है। ज़रूर ट्राई कीजिए ये रेसिपी और शेयर कीजिए आपके अनुभव हमारे साथ। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।